अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज हम बात करेंगे क्रीपिटस यानी बोन्स एंड जॉइंट्स में से आवाज़ आने की वजूहात के बारे में। इसमें फर्स्ट कंडीशन है ऑस्टियोआर्थराइटिस। आर्थराइटिस की कंडीशन में ये होता है कि आपकी हड्डियों में मौजूद कार्टिलेज खत्म हो जाता है, जिसकी वजह से हड्डियां आपस में रगड़ खाती हैं और क्रैक जैसी आवाज़ आती है। सेकंड कंडीशन इसमें यह है कि हड्डियों में पाया जाने वाला साइनोवियल फ्लूइड जो है उसकी कमी की वजह से खुश्की हो जाती है और फिर हड्डियां फिर से रगड़ खाती हैं। और इसमें अगर थर्ड कंडीशन देखी जाए तो वो ये है कि अगर चोट लगने की वजह से मेनिस्कस टियर हो जाए या फिर सर्जरी के बाद बाउंड हीलिंग ना हो तो तब भी आपको ऐसा होता है। और अगर ये आवाज़ दर्द के बगैर हो तो अक्सर औकात ये नॉर्मल होता है, लेकिन अगर इसमें आपको साथ पेन और स्वेलिंग भी हो तो आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए।